Hello, I'm Romila. Welcome back to Word Power Made Easy. In today's session, we'll learn how to talk about actions. Here's a preview. You'll be learning these 10 words today. Let's take a quick look. Disparage, equivocate, titillate, adulate, proscribe, obviate, militate, malign, condone, and placate. So, aaj ye 10 words hum seekhne wale hain. So, let's begin. The first word is disparage. Disparage ka matlab hai to belittle. To belittle, to downgrade someone. Kisi ko underestimate karna. Kisi ko ya kisi cheez ki value ko kam karna. Jaise aapka koi dost hai ya koi kisi match mein ya kisi game mein pehla aa gaya. Ya kisi exam mein first aa gaya. To instead of congratulating them, aap unko bolenge yaar ye to kuch nahi, it's not a big deal. You came first because your opponent didn't play well. आपका ओपोनेंट वीक था इसलिए यू केम फर्स्ट इसलिए यू वोन द मैच या फिर यू जस्ट गॉट लकी बिगिनर्स लक था इसलिए आप जीत गए मतलब उनको डाउनग्रेड करना उनके एफर्ट्स को अंडर एस्टिमेट करना सो दैट इज डिस्पैरेज जैसे ये डायलॉग था शाहरुख खान का डोंट अंडर एस्टिमेट द पावर ऑफ कॉमन मैन मतलब उसकी वैल्यू कम मत समझो तुम उनको कम मत समझो उनकी वैल्यू कम मत करो ओके दैट इज टू डिस्पैरेज ओके Next is equivocate. Equivocate मतलब playing it safe. To be intentionally vague or deceptive. Vague का मतलब है unclear. To be intentionally unclear. मतलब you don't want someone to know your exact answer या your exact opinion. तो आप उनको clear answer नहीं दोगे. जैसे किसी ने आपको कोई question पूछ लिया. And you don't want to hurt someone. You feel कि आपके answer से किसी को हर्ट हो सकता है या योर आंसर कैन ऑफेंड समवन तो आपको उनको फिक्स आंसर नहीं देना है तो इंस्टेड ऑफ गिविंग अ स्ट्रेट येस एंड नो आंसर आप उनको बोलेंगे इट डिपेंड्स मे बी येस मे बी नो आई एम नॉट श्योर आई डोंट नो हाउ टू आंसर यू नो एंड इन रियलिटी यू ऑलरेडी नो द आंसर आंसर आपको ऑलरेडी पता है यू नो टू गो बैक एंड फोर्थ बिटवीन येस एंड नो मे बी ओके जैसे किसी पॉलिटिशियन का इंटरव्यू है एंड उनको कोई ऐसा इम्पॉर्टेंट कोई कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक पे कोई क्वेश्चन पूछ लिया एंड उनको पता है कि मेरे आंसर से किसी को कोई ऑफेंड हो जाएगा या सम पीपल विल नॉट अग्री विद इट या सम पीपल विल अपोज इट तो वो बोलेंगे कि देखते हैं सोचेंगे मे बी आई डोंट नो इट डिपेंड्स व्हेन इन रियलिटी उनको उनका आंसर ऑलरेडी पता है उनको पता है वो क्या करने वाले उनको पता है whether it's yes or no lekin they are going to equivocate they are not going to give a clever they are not going to give a clear answer they will play it safe to go back and forth okay that is to equivocate titillate titillate ka matlab hai to enjoy the little things jin cheezon se aapko choti minor excitement milti hai jaise you read a very interesting book ya koi interesting movie aapne dekhi to aapko bada acha laga you got that mild feeling of excitement you felt happy okay that is titillate okay या उसका meaning हो सकता है to tickle or lightly touch गुदगुदी होना okay वो भी हो सकता है titillate और दूसरा meaning है to arouse mild sexual excitement जैसे कोई बहुत ही attractive dress पहन ली to attract sexual attention तो उसको भी बोलते हैं titillate a titillating outfit okay titillating dress थोड़ी revealing dress okay so that is to titillate next is adulate adulate matlab hero worship kisi ki pooja karna okay kisi ko bahut upar dekhna matlab you are the best you are great kisi ko to praise someone kisi ki bahut zyada tareef karna jaise aapka koi favorite actor ho ya aapka koi favorite singer ho to जैसे मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ यू आर द बेस्ट यू नो जैसे कॉन्सर्ट में लोग कैसे होते हैं दे वॉन्ट टू टेक अ पिक्चर विद देम उनको ऑटोग्राफ चाहिए दे विल प्रेज देम यू आर द बेस्ट सिंगर यू आर द बेस्ट एक्टर टू प्रेज और फ्लैटर समवन एक्सेसिवली किसी को बहुत ज़्यादा अटेंशन देना किसी को बहुत ज़्यादा किसी की बहुत ज़्यादा तारीफ करना दैट इज़ टू एड्यूलेट ओके नेक्स्ट इज़ प्रोस्क्राइब प्रोस्क्राइब का मतलब है फॉरबिड डिसअलाउ और प्रोहिबिट किसी को कोई चीज़ करने से रोकना टू फॉरबिड ये आप नहीं कर सकते हो या ये करना मना है जैसे जैसे स्मोकिंग स्मोकिंग इज़ प्रोहिबिटेड आप
कहीं जाते हो पब्लिक स्पेसेस में लिखा हुआ होता है स्मोकिंग प्रोहिबिटेड, यहाँ स्मोकिंग करना मना है, या किसी डॉक्टर के पास जाते हो तो वहाँ लिखा होता है सेल फोन्स नॉट अलाउड या मोबाइल फोन्स प्रोहिबिटेड, तो फ़ोन अपना साइलेंट पे रखो या बंद करके रखो, दैट इट इज़ प्रोहिबिटेड, मतलब इट इज़ नॉट अलाउड, फॉरबिड और डिसअलाउड, ओके, टू प्रोस्क्राइब. ऑब्विएट, ऑब्विएट का मतलब है टू अवॉइड, ओके, टू अवॉइड और टू प्रिवेंट समथिंग फ्रॉम हैपनिंग, कोई चीज़ होने से रोकना, या टू रिमूव और गेट रिड ऑफ, टू एलिमिनेट समथिंग, जैसे मास्क पहन लो, वैक्सीन लगा लो, तो दैट वे यू कैन ऑब्विएट द रिस्क ऑफ गेटिंग इन्फेक्टेड, मतलब वो रिस्क निकल जाएगी, मास्क पहनो या वैक्सीन लगा लो, टू एलिमिनेट अ रिस्क, टू अवॉइड समथिंग, ओके, दैट इज टू ऑब्विएट. नेक्स्ट है मिलिटेट. मिलिटेट का मतलब है टू वर्क अगेंस्ट समथिंग, टू बी अ फैक्टर इन प्रिवेंटिंग समथिंग फ्रॉम हैपनिंग, कोई चीज़ होने से रोकना. अगेन थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है विथ मिलिटेट, बट हियर इज एन एग्जाम्पल. जैसे अगेन कोविड का एग्जाम्पल है, जैसे कोविड की वजह से ट्रैवल बैन्स आ गए, ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन आ गए, राइट, सो कोविड विल मिलिटेट अगेंस्ट योर प्लान टू ट्रैवल, कोविड विल मिलिटेट अगेंस्ट योर वेकेशन प्लान, मतलब आपको वेकेशन पे जाना है, कहीं ट्रैवल करना है, लेकिन कोविड की वजह से, ट्रैवल बैन की वजह से आप जा नहीं सकते, तो कोविड मिलिटेट्स अगेंस्ट योर प्लान्स, सो दैट इज़ टू वर्क अगेंस्ट समथिंग, यू विल नॉट लेट इट हैपन, दैट इज टू मिलिटेट, टू वर्क अगेंस्ट समथिंग. मलाइन, मलाइन का मतलब है टू डिफेम समवन, टू स्पीक इन अ स्पाइटफुली क्रिटिकल मैनर, किसी के बारे में गलत बोलना, किसी के बारे में बुरा बोलना, स्पाइटफुली, स्पाइटफुली का मतलब विद एन इंटेंशन टू हर्ट समवन, किसी को दुख पहुंचाने के इंटेंशन से आप उनके बारे में कुछ गलत बोल रहे हो, उनको क्रिटिसाइज कर रहे हो, तो उसको बोलते हैं टू मलाइन, ओके, जैसे ये उसको बोल रही है कुछ इनके बारे में, राइट, शी इज स्पीकिंग समथिंग बैड, शी इज स्पीकिंग स्पाइटफुली, शी इज क्रिटिसाइजिंग हिम, टू मलाइन समवन, ओके, टू डिफेम समवन. कंडोन, कंडोन का मतलब है टू फॉरगिव और एक्सेप्ट समथिंग दैट इज रॉन्ग, किसी गलत चीज़ को एक्सेप्ट करना या किसी गलत चीज़ को माफ़ कर देना, उसका मतलब है टू कंडोन, टू सपोर्ट इट, टू कंडोन इट, ओके, जैसे ये लड़का इस कुत्ते को मार रहा है, ओके, लेकिन ही इज़ नॉट सेइंग एनीथिंग, वो कुछ बोल नहीं रहे, राइट, इसका मतलब इन अ वे ही इज़ एक्सेप्टिंग दैट रॉन्ग बिहेवियर, उनको पता है कि वॉट ही इज़ डूइंग इज रॉन्ग, लेकिन फिर भी ही इज़ नॉट सेइंग एनीथिंग, वो उनको रोक नहीं रहे, मतलब इन अ वे ही इज़ एक्सेप्टिंग द बिहेवियर, ही इज़ सपोर्टिंग द बिहेवियर, ही इज़ कंडोनिंग द बिहेवियर, ओके, ही इज सपोर्टिंग इट. नेक्स्ट इज प्लेकेट. प्लेकेट का मतलब है टू मेक समवन लेस एंग्री, किसी को शांत करना, टू काम और अपीज समवन, किसी को शांत करना, जैसे आपका दोस्त है, आपने कुछ इन अ जोकिंग वे यू सेड समथिंग एंड उन्होंने वो बहुत सीरियसली ले लिया, उनको गुस्सा आ गया और दे स्टॉप टॉकिंग टू, तो आप उनको बोलेंगे अरे छोड़ ना, दोस्तों में चलता है, आई वॉज किडिंग, आई वॉज नॉट सीरियस, शांत हो जाओ, डोंट बी सो एंग्री, ओके, दैट इज़ टू प्लेकेट समवन, किसी को शांत करना, जैसे ये इसकी गर्लफ्रेंड गुस्से में है, शी इज़ एंग्री, तो इसको फ्लावर्स दे के ही इज़ ट्राइंग टू अपीज हर, इज़ ट्राइंग टू काम हर, कि आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, या जैसे छोटे बच्चे बहुत रोते हैं तो उनको लेकर उनको शांत करते हैं कि मत रो, नो बी काम, इट्स ओके, दैट इज़ टू प्लेकेट, शांत करना, ओके. नाउ वी हैव सम येस एंड नो क्वेश्चंस, रीड द क्वेश्चंस एंड मार्क वेदर द आंसर इज येस और नो, पॉज कर लो वीडियो. I hope you've marked your answers. Do you normally disparage something to admire? आप जिसको पसंद करते हो, जिसके साथ for example आपका कोई friend है, तो क्या आप उनको disparage करोगे? Will you downgrade them? Will you underestimate them? No. सिर्फ जो चीज़ आपको पसंद नहीं है या जो इंसान आपको पसंद नहीं, उसको you will underestimate या you will disparage them. Do you equivocate if you think it is unwise to take a definite stand? अगर आप कोई fixed stand नहीं ले सकते, fixed answer नहीं दे सकते, तो you will go back and forth, you will equivocate. So the answer is yes. Do pleasant things titillate you? अच्छी चीज़ों से आपको मज़ा आता है, you feel excited. Pleasant things, happy things titillate you. Okay? So yes.
जैसे अच्छी मूवी देख ली या कोई अच्छी बुक पढ़ ली, तो दैट विल टिटिलेट यू. डू इमोशनली मेच्योर पीपल नीड कॉन्स्टेंट एड्यूलेशन? कॉन्स्टेंट एड्यूलेशन मतलब कॉन्स्टेंट प्रेज, कॉन्स्टेंट तारीफ. इफ़ यू आर इमोशनली मेच्योर, यू डोंट नीड दैट काइंड ऑफ अटेंशन फ्रॉम पीपल ऑल द टाइम. सो द आंसर इज नो. इज शुगर प्रोस्क्राइब फॉर मोस्ट डायबिटिक्स? प्रोस्क्राइब का मतलब फॉरबिडन या प्रोहिबिटेड. तो आपको अगर डायबिटीज़ हो तो डॉक्टर बोलेंगे कि मीठा मत खाओ या कम खाओ, कि आपको ये सारी चीज़ें खानी हैं और ये सारी चीज़ें नहीं खानी. सो इट इज़ प्रोस्क्राइब. ओके, सो द आंसर इज येस. डज अ सब्सटैंशियल फॉर्चून ऑब्विएट फाइनेंशियल फियर्स? ऑब्विएट मतलब टू अवॉइड, टू रिमूव, टू एलिमिनेट. सब्सटैंशियल फॉर्चून मतलब यू हैव इनफ मनी. इसके लिए इफ़ यू हैव इनफ मनी, विल यू हैव एनी फाइनेंशियल फियर्स? विल यू हैव एनी फाइनेंशियल वरीज? नो. सो अ सब्सटैंशियल फॉर्चून ऑब्विएट्स फाइनेंशियल फियर्स. द आंसर इज येस. डज अ वर्कर्स इनएफिशियंसी ऑफन मिलिटेट अगेंस्ट हिज कीपिंग हिज जॉब? अ वर्कर इज इनएफिशियंट, वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है. सो दैट विल मिलिटेट अगेंस्ट हिज कीपिंग हिज जॉब. दैट विल वर्क एज एन वर्क एज अ फैक्टर ड्यू टू विच ही मे लूज हिज जॉब. ओके, सो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, विच मीन्स कि उसको काम से निकाला जा सकता है. सो इट विल मिलिटेट अगेंस्ट हिज कीपिंग हिज जॉब. सो द आंसर इज येस. मिलिटेट मतलब टू वर्क अगेंस्ट समथिंग. डू पीपल एन्जॉय बींग मलाइंड? आपको अच्छा लगेगा अगर आपको आपके बारे में कोई बुरा बोले? इफ समवन कॉन्स्टेंटली क्रिटिसाइजेज यू, विल यू एन्जॉय इट? नो. द आंसर इज नो. डू वी जनरली कंडोन द फॉल्ट्स ऑफ दोज वी लव? हम जिनको पसंद करते हैं या हमारे जो दोस्त हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं, अगर वो कुछ गलत भी करते हैं तो वी टेंड टू ओवरलुक इट, वी टेंड टू एक्सेप्ट इट. हम फॉरगिव कर देते हैं कि चलो ठीक है, अपना अपना ही है, ये अपना दोस्त है या फैमिली मेम्बर है. तो वी जनरली कंडोन द फॉल्ट्स. ओके, येस. कैन यू समटाइम्स प्लेकेट अ पर्सन बाय अपोलोजाइजिंग? येस, प्लेकेट मतलब शांत करना. सॉरी बोल देते हैं तो वो कभी कभी मान जाते हैं. ओके, सो येस. Now, origins and related words समझते हैं, ठीक है? The first is disparage. Check the pronunciation. Disparage, okay? Disparage. It comes from par, okay? Which is a Latin word, जिसका मतलब है equal, okay? Equal. जैसे बोलते हैं ना at par. The performance was at par. मतलब it was equal. It met all the requirements. It met all the standards, okay? At par. And negative prefix आ गया dis. ओके, डिस्पैरिश. डिस्पैरिश मतलब नॉट एट पार, नॉट इक्वल. नाउन है डिस्पैरिजमेंट एंड द एडजेक्टिव इज डिस्पैरिजिंग. ओके, पार से ही वर्ड्स आए हैं पैरिटी. पैरिटी मतलब इक्वालिटी. डिस्पैरिटी, डिस्पैरिटी मतलब इनइक्वालिटी. पैरिटी, डिस्पैरिटी, डिस आ गया, दिस इज अ नेगेटिव प्रीफिक्स, राइट? ओके, इनइक्वालिटी. जैसे जेंडर डिस्पैरिटी बोलते हैं, मतलब the genders are not treated equally. okay, or there's discrimination ya income disparity. okay, income inequality. disparate ka matlab hai different, alag. contrasting ya opposite hai ya cannot be compared. do cheeze jo alag hai and wo compare nahi ki ja sakti. okay, that is disparate. compare to pata hai, estimate or measure, to compare something. okay, to compare two things. पैर तो पता है, अ सेट ऑफ टू इक्वल्स, जैसे अ पेयर ऑफ सॉक्स, अ पेयर ऑफ इयर रिंग्स. ओके, जो टू, अ सेट ऑफ टू में जो आते हैं, टू इक्वल्स. पीयर या पीयर्स, पीयर्स कौन होते हैं? समवन एट योर ओन लेवल. जैसे आपके क्लासमेट्स हैं, आपके कलीग्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, दे आर एट योर ओन लेवल. ओके, सो दे आर योर पीयर्स, उनको पीयर्स बोलते हैं. ठीक है, इक्विवोकेट. इक्विवोकेट भी लैटिन से आया है, इक्वस प्लस वोक्स या वोसिस. ओके, एक्विस का मतलब है इक्वल, अगेन इक्वल, एंड वोक्स या वोसिस का मतलब है वॉइस, आवाज. द नाउन इज इक्विवोकेशन एंड द एडजेक्टिव इज इक्विवोकल. ही गेव एन इक्विवोकल रिस्पॉन्स, मतलब उसने कुछ फिक्स्ड आंसर नहीं दिया, येस एंड नो मे बी. ओके, देखते हैं, डिपेंड्स, इक्विवोकल. ठीक है, एक्वस. एक्वस लैटिन है, इसी से इंग्लिश ये प्रीफिक्स आया है, EQU. ओके, EQU इंग्लिश में
एक्वस ही EQU हो जाता है इन इंग्लिश. सो देर आर रिलेटेड वर्ड्स. इक्विवोकल, इक्विवोकल मतलब डेलिबरेटली वेग, वेग मतलब नॉट क्लियर, अनक्लियर. डेलिबरेटली पर्पजली जानबूझकर यू आर ट्राइंग टू साउंड वेग, यू डोंट वॉन्ट टू गिव अ क्लियर आंसर, यू डोंट वॉन्ट टू गिव क्लैरिटी, सो दैट इज इक्विवोकल. अनइक्विवोकल मतलब क्लियर, लीविंग नो डाउट. ओके, इक्विवोकल अनइक्विवोकल, इक्विवोकल मतलब नॉट क्लियर अनक्लियर, एंड अनइक्विवोकल मतलब क्लियर. एम्बिगुअस, ओके, ये भी इसी से रिलेटेड है, इट इज रिलेटेड टू इक्विवोकल जैसा ही है. एक्सीडेंटली वेग, अगेन नॉट क्लियर, लेकिन इक्विवोकल इज डेलिबरेटली वेग, जानबूझकर यू आर ट्राइंग टू साउंड अनक्लियर. एम्बिगुअस इज एक्सीडेंटली, गलती से यू आर साउंडिंग अनक्लियर, इट इज नॉट योर इंटेंशन टू साउंड अनक्लियर. मे बी यू सेड अ वर्ड और अ सेंटेंस दैट वॉज कन्फ्यूजिंग विच कैन बी इंटरप्रिटेड डिफरेंटली. जैसे किसी ने उसका एक मीनिंग ले लिया, किसी और ने उसका कोई दूसरा मीनिंग ले लिया, बट इट इज़ नॉट योर फॉल्ट, इट वॉज नॉट योर इंटेंशन. ओके, इट वॉज एक्सीडेंटल, दैट इज एम्बिग्यूअस. उसका ही ऑपोजिट है अनएम्बिग्यूअस. अनएम्बिग्यूअस मतलब अगेन क्लियर, जैसे अनइक्विवोकल. अनइक्विवोकल, अनएम्बिग्यूअस मतलब क्लियर, जो जो विच कैन नॉट बी इंटरप्रिटेड डिफरेंटली, जिसका एक ही मीनिंग है, जिसका कोई दूसरा मीनिंग नहीं हो सकता. Okay, it cannot be misinterpreted. Double entendre, iska pronunciation zara dekh lo, entendre. Okay, double entendre ka matlab hai double meaning. Jaise koi words hote hai ya koi aisa phrase hota hai jiske do meanings ho sakte hai, jaise normally ek to regular meaning hai, normal meaning hai, and dusra ek vulgar meaning ho sakta hai, ek sexual meaning ho sakta hai. To aise jo words hote hai ya aise sentences hote hai unko double entendre bolte hai. Okay, double meaning. Now we have some match the following words, पढ़ लो and match कर लो. Come on. तो first word is parity. Parity क्या है? Equality. Okay, equal, at par. Disparity, disparity is inequality. E. Disparagement, disparagement is A, belittlement, to downgrade someone, to underestimate someone. Peer, peer कौन है? G, one's equal, जो अपने level पे है, जैसे दोस्त, colleagues, right? Equivocation, equivocation is B, act of being deliberately vague or indirectly deceptive, to be vague, to not, to be unclear, not give a clear answer. Ambiguity, ambiguity is C, quality of being open to misinterpretation, ऐसी कोई बात बोलना कि या ऐसा कोई word use करना जिसके which can be interpreted in different ways, okay, which may sound unclear but unintentionally, okay, accidentally. And double entendre, मतलब double meaning, a word with two meanings. I hope this is clear. Now, so aqueous से आया है. ओके, इक्विवोकेशन का एक रूट है इक्वस या EQU जो इंग्लिश में है. तो इससे वर्ड्स आए हैं एक्विटी, एक्विटी का एक मीनिंग है जस्टिस, फेयरनेस, ओके, न्याय. और दूसरा मीनिंग है वैल्यू ऑफ शेयर्स ऑफ अ कंपनी. अ कंपनीज शेयर्स आर कॉल्ड इट्स एक्विटी, द कंपनीज एक्विटी, राइट. इन एक्विटी मतलब इनजस्टिस, अनफेयरनेस, तो न्याय एंड अन्याय. ओके, एक्विटी, इन एक्विटी. Inequity, again these two words can be confusing, लेकिन यहाँ पे E है, यहाँ पे I है. ओके, ये inequity है and ये inequity है. Inequity का मतलब है wickedness, sinfulness, जो गलत है, बुरा है, that is inequity. Okay, and then we have equinox. Equinox comes from equus, equal, and nox या noctis, which is Latin for night, रात. ओके, नॉक्टिस से ही वर्ड आया है नॉक्टर्नल, इंग्लिश वर्ड नॉक्टर्नल. नॉक्टर्नल मतलब रिलेटिंग टू नाइट, इट इज एन एडजेक्टिव फॉर नाइट. जैसे नॉक्टर्नल एनिमल्स बोलते हैं, यू नो, जैसे आउल है, बैट्स है, वुल्फ है, यू नो, ये नॉक्टर्नल एनिमल्स है जो रात को बाहर निकलते हैं. ओके, सो इक्विनॉक्स क्या है? इट इज अ डे, इट इज अ फिनोमिना, इट्स अ फिनोमिनन व्हेन डे and night are of equal length
और ये साल में दो बार होता है, एक बार मार्च में और एक बार सितंबर में. तो दिस फिनोमिनन इज कॉल्ड इक्विनॉक्स. ठीक है, कुछ और वर्ड्स है फ्रॉम इक्वस, जैसे इक्वानिमिटी, इक्वेबिलिटी, दोनों का सेम मीनिंग होता है, कामनेस एंड कंपोजर, टू बी काम, कूल, शांत होना. ओके, इक्वानिमिटी या इक्वेबिलिटी दोनों का सेम मीनिंग है, कामनेस. इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम तो समझते हो, इकोनॉमिक्स में देखा होगा आपने, सुना होगा, जिसे बोलते हैं मार्केट इक्विलिब्रियम, मतलब डिमांड और सप्लाई इज सेम, राइट. तो इक्विलिब्रियम इज अ स्टेट ऑफ बैलेंस, जिस पोजिशन में सब इक्वल है, सेम है. ओके, एंड इक्वेटर, इक्वेटर इज द लाइन दैट डिवाइड्स द अर्थ इनटू टू पार्ट्स. जैसे ग्लोब पे आपने या मैप पे देखा होगा एक रेड लाइन होती है, ओके, विच इज नॉट अ रियल लाइन, इट्स एन इमेजिनरी लाइन विच डिवाइड्स द अर्थ इनटू टू पार्ट्स. ओके ओके, सो लैटिन में एक्वस इज इक्वल, राइट, एक्वस का मतलब इक्वल है. अगर ये ए हटा दो तो आपको मिलता है इक्वस, उसका मतलब है हॉर्स, घोड़ा. ठीक है, एक्वस इज इक्वल, इक्वस इज हॉर्स. थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, इसलिए ध्यान दो. इक्वस से भी कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे इक्वेस्ट्रियन, इक्वेस्ट्रियन मतलब समवन ऑन अ हॉर्स, जो घोड़े पे बैठा हो, ओके, हॉर्स राइडर. या फिर इक्वेस्ट्रियन, इक्वेस्ट्रियन इज अ वुमन ऑन अ हॉर्स, मैन ऑन अ हॉर्स, वुमन ऑन अ हॉर्स, ओके, इक्वेस्ट्रियन एंड इक्वेस्ट्रियन. इक्वाइन, इक्वाइन मतलब अ हॉर्स, या फिर डिस्क्रिप्टिव ऑफ हॉर्स, हॉर्सेस, ठीक है, और समथिंग रिप्रेजेंटिंग हॉर्सेस. वोक्स या वोसिस से भी कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे वोसीफेरस, वोसीफेरस मतलब लाउड या नॉइजी, बहुत ज्यादा आवाज करना. वोकल, वोकल मतलब एक्सप्रेसिंग वन सेल्फ फ्रीली, ही इज वेरी वोकल, मतलब ही वॉइसेस हिज ओपिनियंस फ्रीली, बहुत ईजिली अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है, ही इज वेरी वोकल. वोकलाइज, वोकलाइज का मतलब टू गिव वॉइस टू, आवाज देना, या टू एक्सप्रेस वोकली. वोकलिस्ट मतलब सिंगर, जो गाना गाता है. अगेन वी हैव सम येस एंड नो क्वेश्चंस, रीड द क्वेश्चंस एंड मार्क योर आंसर्स. इज लाइफ ऑलवेज इक्विटेबल, क्या लाइफ हमेशा फेयर होती है? नो, यू समटाइम्स से लाइफ इज अनफेयर, राइट, सो नो. डू एथिकल पीपल प्रैक्टिस इनइक्विटी, इनइक्विटी मतलब विकेडनेस, या राइट, मतलब बैड, गलत, राइट. एंड एथिकल इज समवन हु डज, समवन हु ऑलवेज डज राइट, जिसको सही गलत पता है. सो एथिकल, इनइक्विटी, दोनों ऑपोजिट मीनिंग्स हो जाते हैं, तो आंसर इज नो. डज द इक्विनॉक्स अकर वंस अ मंथ? इक्विनॉक्स साल में दो बार होता है, इन मार्च एंड इन सेप्टेम्बर, नॉट वंस अ मंथ, सो नो. आर नॉक्टर्नल एनिमल्स एक्टिव ड्यूरिंग द नाइट? रात को आते हैं, जैसे आउल्स, बैट्स, वुल्व्स, राइट, नॉक्टर्नल होते हैं तो रात में आते, दे एक्टिव ड्यूरिंग द नाइट. इफ यू जनरली प्रिजर्व योर इक्वानिमिटी, डू यू ऑफन गेट वेरी एक्साइटेड? इक्वानिमिटी मतलब कामनेस, कंपोजर, तो वो अगर आप मेंटेन करते हो तो क्या आप बहुत ज्यादा एक्साइट होते हो? नो, यू आर ऑलवेज काम एंड कूल, सो द आंसर इज नो. इज इक्वेबिलिटी द मार्क ऑफ अ काम इवन टेम्पर्ड पर्सन? इक्वेबिलिटी, इक्वानिमिटी दोनों सेम ही है, अगेन कामनेस, कंपोजर, इवन टेम्पर्ड, सो यस. इज एन इक्वाइन अ डॉग? नो, इक्वाइन मतलब हॉर्स. इफ यू डिमांड समथिंग वोसीफेरसली, डू यू मेक अ लॉट ऑफ नॉइस? वोसीफेरसली मतलब बहुत ज्यादा आवाज, वेरी नॉइजी, लाउड. डू यू मेक अ लॉट ऑफ नॉइस? यस. इफ यू आर वोकल, डू यू हैव डिफिकल्टी एक्सप्रेसिंग योर सेल्फ? नो, इफ यू आर वोकल, यू एक्सप्रेस योर सेल्फ फ्रीली, ईजीली. इज अ वोकलिस्ट द सेम एज एन इंस्ट्रूमेंटलिस्ट? नो, वोकलिस्ट सिंगर होता है. ठीक है, टिटिलेट, टिटिलेट कम्स फ्रॉम लैटिन विच मीन्स टू टिकल, द नाउन इज टिटिलेशन एंड द एडजेक्टिव इज टिटिलेटिंग. एड्यूलेट, एड्यूलेट अगेन कम्स फ्रॉम लैटिन विच मीन्स टू फॉन अपॉन, अगेन बहुत अटेंशन देना, बहुत किसी की तारीफ करना, इज मतलब टू फॉन अपॉन. Noun is adulation and the adjective is adulatory. Proscribe, proscribe भी लैटिन से आया है, scribe, scriptus.
स्क्राइब या स्क्रिप्टिस मीन्स टू राइट, लिखना, एंड उसके साथ प्रो जोड़ दो. प्रो इज अ प्रीफिक्स, मतलब बिफोर. ओके, टू राइट बिफोर. नाउन इज प्रोस्क्रिप्शन एंड द एडजेक्टिव इज प्रोस्क्रिप्टिव. स्क्रिबो और स्क्रिप्टस से बहुत सारे वर्ड्स डिराइव हुए हैं, जैसे मैन्यूस्क्रिप्ट. मैन्यूस्क्रिप्ट मीन्स समथिंग हैंड रिटन, जो हाथ से लिखा हो, या टाइप रिटन, जो टाइपराइटर से टाइप किया हो, दैट इज अ मैन्यूस्क्रिप्ट. स्क्रिप्चर्स, स्क्रिप्चर्स मतलब होली राइटिंग्स या होली बुक्स, जैसे भगवद गीता है या बाइबल है. दीज आर होली बुक्स, राइट? और इनमें जो लिखा है, जो राइटिंग्स हैं, दोज आर स्क्रिप्चर्स. सब्सक्राइब, सब्सक्राइब मतलब टू राइट वंस नेम अंडर एन ऑर्डर और कॉन्ट्रैक्ट, जैसे नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन है या किसी मैगजीन का सब्सक्रिप्शन है. सो व्हेन यू आर सब्सक्राइबिंग टू अ सर्विस, व्हेन यू आर पेइंग फॉर दैट सर्विस, व्हेन यू आर सब्सक्राइबिंग, यू आर बेसिकली साइनिंग अ कॉन्ट्रैक्ट. जो टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, विच वी नॉर्मली डोंट रीड, राइट, लेकिन यू टिक कि आई एक्सेप्ट द टर्म्स एंड कंडीशंस और आई अग्री विद द टर्म्स एंड कंडीशंस, सो यू आर बेसिकली साइनिंग अ कॉन्ट्रैक्ट. सो दैट इज टू सब्सक्राइब. इंस्क्राइब मतलब टू राइट इन और इन टू, किसी बुक पे या किसी मेटल सर्फेस में लिखना, दैट इज इंस्क्राइब. जैसे वॉच है या ब्रेसलेट है, उस पर अगर बहुत ही छोटे साइज में से बहुत ही छोटे लेटर्स में लिखा होता है या छोटी सी ड्राइंग होती है, तो उसको बोलते हैं इंस्क्राइब. द वॉच इज इंस्क्राइब और द ब्रेसलेट इज इंस्क्राइब. पोस्टस्क्रिप्ट, पोस्टस्क्रिप्ट मतलब समथिंग रिटन आफ्टर द मेन पार्ट इज फिनिश्ड. जैसे लेटर होता है, राइट, लेटर का मेन पार्ट होता है, दैट इज द मेन बॉडी ऑफ द लेटर, एंड नीचे लिखा होता है PS. ओके, दैट इज योर पोस्टस्क्रिप्ट, रिटर्न आफ्टर द मेन पार्ट. मेन पार्ट के बाद जो लिखा हुआ होता है, दैट इज द पोस्टस्क्रिप्ट. पोस्ट मतलब बाद में, आफ्टर. कुछ और वर्ड्स है जैसे स्क्राइब, स्क्रिबल, प्रिस्क्राइब, डिस्क्राइब, स्क्रिप्ट, टाइप स्क्रिप्ट. ये होमवर्क है आपके लिए. सो व्हेन यू आर फ्री, तो डिक्शनरी में देख के या गूगल पे सर्च कर लो, यू विल फाइंड द मीनिंग्स ऑफ दिस वर्ड्स. प्रोनंसिएशन भी मिल जाएंगे. ओके, कुछ कॉमन वर्ड्स है इसमें, जैसे प्रिस्क्राइब, डिस्क्राइब, शुड बी ईजी. ओके, ऑब्विएट, ऑब्विएट कम्स फ्रॉम लैटिन वाया. वाया का मतलब है रोड. ओके, द नाउन इज ऑब्विएशन. वाया अगेन, वाया का मतलब है थ्रू, by way of. जैसे we flew to Australia via Bangkok, so we first took a flight to Bangkok and through Bangkok, via Bangkok, we flew to Australia. Trivial, trivial का मतलब है an unimportant, जो important नहीं है, छोटी सी चीज़ है. ओके, नॉट इम्पॉर्टेंट, इनसिग्निफिकेंट. ट्रिविया, ट्रिविया इज अनइम्पॉर्टेंट और इनसिग्निफिकेंट इन्फॉर्मेशन. कोई ऐसी जानकारी, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कुछ ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, इट्स ट्रिविया. It's trivial. It's not important. Next is militate. Militate comes from Latin militus. Militus ka matlab hai soldier or a fighting man, someone who fights. From militus we have militant. Militant is an activist, jaise political activists hote hai, right? Someone who is fighting for a cause. Militancy. Militancy matlab use of violent methods to support a cause. किसी चीज़ को सपोर्ट करने के लिए यू आर यूजिंग वायलेंस. जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्टर्स हैं, सो कुछ कंट्रोवर्सी हो गई, कुछ किसी ने कुछ बोल दिया एंड एवरीवन गॉट एंग्री, तो सब जाते हैं ग्रुप में एंड तोड़फोड़ करेंगे, कुछ पोस्टर्स जला देंगे. ओके, सो यू आर यूजिंग वायलेंट मेथड्स टू सपोर्ट अ कॉज, दैट इज मिलिटेंसी. मिलिट्री तो पता है, आर्म्ड फोर्सेस, राइट. मिलिशिया, मिलिशिया का मतलब है आर्मी और अ फाइटिंग ऑर्गेनाइजेशन. Malign. Check the pronunciation. Malign. Okay? Malign. It comes from Latin malus. Malus ka matlab hai bad ya evil, jo bura hai. Okay? Galat hai. Noun is malignancy ya malignity. Malignancy ya malignity. And the adjective is malign ya malignant. Now, malign can be used in two ways, right? It can be used as a verb, to malign. किसी के बारे में बुरा बोलना, टू डिफेम और स्लैंडर, राइट. एंड इट कैन ऑल्सो बी यूज एज एन एडजेक्टिव विच शोज अ क्वालिटी, जैसे बैड, ईविल, डेंजरस. फॉर एग्जाम्पल, अ पर्सन हैज़ अ ट्यूमर इन देयर बॉडी,
सो दे गेट इट सर्जरी सर्जिकली रिमूव कि सर्जरी हो गई द ट्यूमर वॉज रिमूव एंड देन इट विल बी बायोप्सी वी हैव डन बायोप्सी एक सेशन में किया था हमने राइट तो इट विल बी बायोप्सीड उसको स्टडी किया जाएगा एंड इट विल बी एग्जामिन्ड टू फाइंड आउट वेदर इट्स मलाइन और नॉट वेदर द ट्यूमर इज मलाइन मलाइन मतलब whether it's cancerous, whether it's not cancerous, okay? बहुत सारे words आए हैं from malice, जैसे malediction. Malediction is a curse, sharp, an evil saying. Malevolent. Malevolent मतलब wishing evil or harm, किसी के लिए बुरा बोलना. जैसे I wish you will never be happy. I wish you will lose all your money. Okay? Malevolent. Maleficent. Maleficent मतलब causing harm or destruction. Okay? Malefactor. Malefactor is a wrongdoer, जो गलत करता है जो बुरा करता है a criminal. Malefaction मतलब a crime, an evil deed. Maladroit मतलब clumsy, awkward, जैसे हमने किया था droit, adroit, right? Malaise. Malaise मतलब a feeling of illness or discomfort. जैसे आपको तबीयत ठीक नहीं लग रही मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है feel little sick, you know? That feeling is called malaise. वैसे ही वी हैव सम मोर वर्ड्स हियर जैसे malicious, malice, malady, maladjusted, malcontent, malpractice, malnutrition, ओके सो समझ लो कि जिस वर्ड के पहले mal आता है ओके malice, mal, तो वो वर्ड्स का कुछ नेगेटिव मीनिंग ही होता है इट्स समथिंग बैड समथिंग डेंजरस समथिंग evil. अगेन दीज वर्ड्स आर फॉर योर प्रैक्टिस ओके होमवर्क है You have some match the following now. Read the words and match them. First hai adulatory. Adulatory ka matlab hai worshipful, adoring. Proscriptive. Proscriptive matlab relating or pertaining to prohibitions. Militant matlab aggressive, fighting. Malign matlab bad, harmful, evil. Trivial matlab of no great consequence, unimportant, not significant. Maledictory is of the nature of curses. Malediction is sharp dena, to curse someone. Malevolent, malevolent is see, bearing ill will, wishing harm. Maladroit, maladroit is clumsy, yeah, awkward. Now, जैसे malice का मतलब bad होता है, बुरा, वैसे ही bonus का मतलब होता है good, अच्छा, bonus या benny. तो समझो benny अगर किसी word के आगे आ जाए, तो All those words mean something good. Good से related है, अच्छे से related है. Okay? So all these words are from malice, meaning bad, evil. वैसे all these words are from benign, okay? Which mean good. जैसे malign का opposite है, malign का opposite है benign, okay? Malignant का opposite है benignant. Malediction का opposite है benediction, right? So these are the opposites. Let's see the meanings. Benign का मतलब है gentle, kind, harmless, जो अच्छा है, जिससे कोई हमको नुकसान नहीं हो सकता. Benediction is a blessing, saying good, अच्छा बोलना. Beneficent मतलब doing good, अच्छा करना. Benefactor मतलब one who does good or helps people, a donor. Benefaction is a gift or donation, दान. Beneficiary मतलब who receives the gift or donation, the recipient of money, help, gift, okay? Benevolent. Benevolent मतलब well-meaning, kind-hearted, जिसका दिल अच्छा हो, जिसका मन अच्छा हो. Bonafide. Bonafide मतलब in good faith, valid, without deception or fraud, okay? जिसपे आप विश्वास कर सकते हो, in good faith. So bonafide is a combination of bonus, meaning good, and Fides मतलब faith या trust विश्वास इसी से आया है fidelity fidelity means faithfulness fido is a generic name a general term for a dog जिसे बोलते हैं a dog is a man's faithful friend right infidel is a person who does not have the right faith or one who has no religion infidelity मतलब unfaithfulness इसका opposite है fidelity is faithfulness infidelity is unfaithfulness okay now benediction malediction is a combination of benny or malice and
डिको या डिक्टस, विच मीन्स टू से, अच्छा बोलना, बुरा बोलना. इसी से वर्ड्स आए हैं डिक्टेट, टू टेल अदर्स व्हाट टू डू, किसी को बोलना क्या करना है, राइट, टू डिक्टेट. प्रिडिक्ट, टू टेल बिफोर हैंड, पहले बताना. कॉन्ट्राडिक्ट, टू से अगेंस्ट और मेक एन ऑपोजिट स्टेटमेंट. अगर कोई कुछ बोलता है तो यू विल मेक, यू विल कॉन्ट्राडिक्ट देम, यू विल मेक द ऑपोजिट स्टेटमेंट, यू विल से समथिंग अगेंस्ट इट, ओके, यू विल कॉन्ट्राडिक्ट. एंड अडिक्शन, अडिक्शन मतलब अ कंपल्शन और अ हैबिट, जैसे ही इज अडिक्टेड टू स्मोकिंग, ही इज अडिक्टेड टू ड्रिंकिंग, ठीक है. बेनिफैक्टर, मैलिफैक्टर कम्स फ्रॉम फेशियो और फैक्टस, जिसका मतलब है टू डू और मेक, बुरा करना, अच्छा करना. फ्रॉम दिस वी हैव फैक्ट्री, वेयर थिंग्स आर मेड. फिक्शन, समथिंग मेड अप, ओके, विच इज नॉट रियल. जैसे टीवी शो या मूवी के पहले डिस्क्लेमर आता है कि दिस इज अ वर्क ऑफ फिक्शन, ओके, मतलब ये रियल नहीं है, इट्स अ मेड अप स्टोरी, इसे स्टोरी है ओनली फॉर एंटरटेनमेंट पर्पजेस, इट्स अ वर्क ऑफ फिक्शन. मैन्युफैक्चर मतलब टू मेक, आर्टिफिशियल मतलब मेड बाय ह्यूमन आर्ट, नॉट नेचुरल. सो ऑल दीज वर्ड्स आर रिलेटेड टू मेक, कुछ बनाना. वैसे ही कुछ और वर्ड्स हैं फॉर योर प्रैक्टिस, सिंप्लीफाई, क्लैरिफाई, लिक्विफाई, मैग्निफाई, ओके. सिंप्लीफाई मतलब सिंपल बनाना, टू मेक इट सिंपल. क्लैरिफाई मतलब टू मेक इट क्लियर, ओके. बेनिवोलेंट एंड मेलोवोलेंट कम्स फ्रॉम वोलो, जिसका मतलब है टू विश, टू बी विलिंग, ओके. इसे वर्ड आया है वोलिशन, वोलिशन मतलब पावर ऑफ विलिंग और विशिंग, द एबिलिटी टू मेक डिसीजंस, अपने डिसीजंस बनाने का पावर, ओके, दैट इज वोलिशन. सम कॉमन वर्ड्स दैट आर डिराइव फ्रॉम वोलो, जैसे वॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री, वॉलेंटियर, ये तो सिंपल वर्ड्स हैं. वॉलेंट्री मतलब फ्रॉम योर ओन विल, इनवॉलेंट्री नॉट फ्रॉम योर ओन विल. वॉलंटियर अगेन, आई वॉलंटियर टू डू दिस, मतलब बाय योर ओन विश यू आर विलिंग टू डू समथिंग, ओके, आई वॉलंटियर फॉर दिस कॉज, आई एम विलिंग टू डू दिस, ठीक है. नेक्स्ट इज कंडोन. कंडोन कम्स फ्रॉम लैटिन डोनो, जिसका मतलब है टू गिव, द नाउन इज कंडोनेशन. प्लेकेट, प्लेकेट कम्स फ्रॉम प्लैक, ओके, एंड लैटिन में इसके दो मीनिंग्स हैं, प्लैक के दो मीनिंग्स हो सकते हैं, एक तो टू प्लीज, ओके, मस्का लगाना किसी को, जैसे हमने देखा वो द गर्लफ्रेंड वॉज एंग्री तो ही वॉज गिविंग हर फ्लावर्स, उसको मस्का मारने के लिए, अरे मान जाओ, डोंट बी एंग्री, ओके, आई एम सॉरी. या फिर टू अपीज, सूद और पैसिफाई, जैसे छोटे बच्चे रोते हैं तो उनको शांत करते हैं, यू पैसिफाई देम, ओके. द नाउन इज प्लेकेशन एंड द एडजेक्टिव इज प्लेकेटिव और प्लेकेटरी. वर्ड्स डिराइव फ्रॉम प्लैक, प्लेकेबल मतलब कैन बी ईजिली प्लेकेटेड और ईजिली काम, जिसको आसानी से शांत कर सकते हैं. इम्प्लेकेबल कैन नॉट बी प्लेकेटेड, जिसको शांत नहीं कर सकते, हार्श. प्लेसिड, प्लेसिड मतलब काम, सरीन, शांत. कंप्लेसेंट, कंप्लेसेंट मतलब प्लीज्ड विथ योरसेल्फ, अपने आप में खुश हो, यू आर सैटिस्फाइड, कंटेंट, ओके, कंटेंट विथ व्हाट यू हैव, जो है वो दैट इज इनफ, आई एम हैप्पी विथ व्हाट आई हैव. अगेन वी हैव सम येस एंड नो क्वेश्चंस, पॉज द वीडियो एंड मार्क योर आंसर्स. आर बेनेडिक्शंस गिवन इन हाउस ऑफ वर्शिप. बेनेडिक्शन मतलब अ गुड सेइंग, किसी के बारे में अच्छा बोलना, ओके, अ ब्लेसिंग. तो इफ यू गो टू अ टेम्पल या रिलीजियस प्लेस, अ होली प्लेस, तो वहाँ पे यू प्रे, आप दूसरों के लिए भी अच्छा बोलते हो, दूसरों के लिए भी अच्छा मांगते हो कि ब्लेस माई फैमिली, ब्लेस माई फ्रेंड्स, राइट. सो येस, इज इट प्लेजेंट टू बी द रिसिपियंट ऑफ अ बेनिफिशेंट एक्ट. अगर आपके लिए कुछ अच्छा करता है कोई, तो you feel happy, you feel good, it is pleasant, right? Are kind people benevolent? Yes. Benevolent matlab acha, they are good people, they have good intentions. Duplicatory gestures soothe disgruntled friends. Agar aapka dost naraaz hai, gusse mein hai, aur aap unke liye kuch acha karo, okay, you try to placate them, to wo shant ho jate hai, you can soothe them, you can calm them, yes. आर सम अनएम्बिशियस पीपल कम्प्लेसेंट. आप अनएम्बिशियस हो, आपकी कुछ ज़्यादा ऐसे गोल्स नहीं है, यू आर हैप्पी विथ वेर यू आर, ओके, सो यू आर कम्प्लेसेंट, यस.
Does benignity show malice? Benignity matlab not harmful. Malice matlab something is bad, evil, right? So no, benignity matlab achha, not bad. Is a benefaction an act of philanthropy? Yes. Benefaction is what? A gift, a donation. And philanthropy matlab kya? To help someone, charity, to donate. Is an implacable foe of corruption, likely to condone corrupt acts. Confusing sentence hai, don't worry. Let's take it word by word. Implacable. Implacable matlab jisko shant nahi kar sakte. One who cannot be placated, right? Foe. Foe ka matlab hai dushman. Jise bolte hai friends and foes. Dost aur dushman. So, implacable foe of corruption. Corruption to samajhte ho? Foe of corruption matlab corruption ka dushman, jo corruption ke against hai. Okay, jo corruption ko oppose karta hai, jo corruption ko support nahi karta. So, aisa insaan jo corruption ke against hai, is he likely to condone corrupt acts? Kya wo corrupt acts ko support karega? No. Right? So, if you ever come across a sentence jisme bahut bade bade words hai, you don't need to be scared. Take it word by word. Word by word, uska meaning samajh lo and then you will understand it. Is a bona fide offer made insincerely? No. Why? Bona fide is made in good faith. Okay? Valid hai. You can trust it. Okay? Vishwas kar sakte ho. So it's not made insincerely, it's made sincerely. Does a benignant attitude indicate hostility? No. Hostility matlab being unfriendly. Okay? Hostile matlab unfriendly. And benignant matlab you have good intentions, you are good, you are friendly. Okay, so it does not indicate hostility. So the answer is no. Now, we have some words in pairs. Okay, you have to read these words and ko mark karna hai whether the words are same, similar in meaning ya phir opposite in meaning. Theek hai? Pause the video and mark your answers. Benign, hateful. क्या ये सेम है? Benign मतलब अच्छा है, harmless है, and hateful मतलब hate is a negative word, right? तो दोनों opposite हो जाते हैं. Benediction, malediction, opposite है, very obvious. Benefactor, evil doer. Benefactor जो अच्छा करता है, evil doer जो बुरा करता है, opposite. Beneficiary and giver. Beneficiary मतलब जो receive करता है, and giver जो देता है, लेना and देना. Again, opposite. Bona fide matlab valid, same hai. Okay. Fidelity, unfaithfulness. Fidelity is faithfulness. To dono opposites hai. Infidel, true believer. Infidel kaun hai? Who does not have right faith or who does not follow any religion. Okay. And true believer. To dono opposites hai. Placative, pacifying. Dono same hai. Okay, shant karna, to pacify, to placate. Complacent and discontented. Complacent matlab you are content, you are satisfied, and discontented. So both are opposites. Condonation, forgiveness. Is it the same? Yes, condone. To condone something means you accept it, you support it, you forgive it. Okay, so don't know, same. I hope these are clear. So this is it for today's session. I hope you all enjoyed it. If you have any questions, you can ask in the comment section. Agar video acha lage, if you find the series helpful, you can show your support by subscribing to this channel. Video ko like kar dena. Thanks for watching. I'll see you all in the next video.